तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप सबको पता है कि हम सर्दियों की ओर बढ़ रहे हैं। सर्दियों के लिए हमारे पास है एक बहुत ही खूबसूरत तोहफा इलेक्ट्रिक केटल, जिसमें हम विद इन फ्यू सेकेंड्स में गर्म पानी, गर्म दूध बहुत ही आराम से कर सकते हैं। बार बार गैस चलाने के झंझट से छुटकारा विद इन एक साल की वारंटी के साथ और 1500 वॉट में अवेलेबल है। नीचे दिए गए हुए नंबर पे संपर्क कीजिए। पूरे ऑल ओवर इंडिया में कैश ऑन डिलीवरी अवेलेबल है। थैंक यू, धन्यवाद।